ओम ब्रह्म सत्यम सर्वधार। आज एक और नया प्रोडक्ट आपकी सेवा में, बहुत ही सुंदर प्रोडक्ट, फ़ायदे ही फ़ायदे। तो प्रोडक्ट को सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करा करें, ताकि अकेले अकेले नहीं, हर चीज़ मिल बांट कर ही ठीक रहती है। आपको भी फ़ायदा, औरों को भी फ़ायदा, इस तरीके से उसको बहुत प्रेमीजन फ़ायदा ले सकते हैं। ये एक निस्वार्थ लाभ है और निस्वार्थ लाभ ये देने से एक प्रभु प्रेम बढ़ता है और ईश्वर अपने चरणों में जगह देता है। तो प्रोडक्ट का नाम है लौंग। फ़ायदे ही फ़ायदे। ये विशेष रूप से दांत का दर्द, मुंह की बदबू, दो के लिए विशेष ट्रीटमेंट, विशेष उपचार और साथ साथ पाचन तंत्र को भी करे मजबूत। और आगे इसका लाभ जाने। सर्दी खांसी में लौंग की चाय भी पी सकते हैं आप, ये आराम देगी। और सबसे बड़ा फ़ायदा आगे होने वाला है, जो गर्भ लिए महिलाएं होती हैं उसमें बड़ा सोचना पड़ता है मेडिसिन के लिए, क्या खाएं क्या ना खाएं। तो उनके लिए विशेष खांसी हो, दांत में दर्द हो, लौंग का तेल भी आता है। उस तेल की एक रुई की, कॉटन की बना के और दांत पे रख लें और दबा लें, तो आपको विशेष दर्द का लाभ होगा। साथ साथ मुंह की बदबू में भी आराम होगा। और खांसी हो तो प्रेगनेंसी में भी आप 2 लौंग मुंह में रख के दबा सकते हैं। एक पंथ 2 लाभ, दांत का दर्द भी गायब, मुंह की बदबू भी गायब, पाचन तंत्र मजबूत, गैस एसिडिटी, एंटीऑक्सीडेंट, ये बहुत ही, यहाँ तक कि शुगर के लेवल को भी कम होते देखा गया है। और बहुत भयानक रोग कैंसर में भी किसी किसी को लाभ होते देखा गया है। तो ये जल्द इसे अपनाएं और इसका लाभ लें। वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और ज़्यादा टाइम ना मिले तो कम से कम 5-5 ही एक बार में शेयर हो जाती हैं, तो कम से कम ये एक निस्वार्थ सेवा होगी। ज़रूर अपनाएं, लाभ लें, लाभ पहुंचाएं। ओम ब्रह्म सत्यम सर्वधार।